क्या फेंको रोटियाँ। मैडम बेटे तो उसे क्यों घसीट रही है? बेटा ये मंकी ऐसे ही करते हैं, जब तक इनका बच्चा मर जाता है ना तो साथ घसीटते रहते हैं, छोड़ते नहीं हो। पता नहीं कब मिलेगा। दो मुझे भी बस फाड़ते जाओ। जन्नत में तो होगा बोलूँगा ना पापा। पता नहीं कब क्या होगा। पेंको पेंको पूरी पूरी फेंक रही तो कुछ है ना। हम ना बहुत हैं, सबको मिलते हैं, सबको डालो। 4-5 पैकेट थे यार। ये लो। ओ रब्बा, ओ ना, ओ देखो पहुंच गई है। ओ तेरी। उनको फेंकेंगे, वो चिप्स जो भी है वो सारे फेंकेंगे। बस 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 और नहीं खोलना। फिर आ जाएगा।